नमस्कार, मैं शिफाली गुप्ता यूट्यूब चैनल के स्पिरिचुअल हीलिंग एंड नेचर क्योर के अंतर्गत मिल्क अ बून और बेन टॉपिक में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम मिल्क अ बून और बेन का वास्तव में दूध हमारे लिए क्या ज़रूरी है, इस पर आज हम बात करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है स्पिरिचुअल हीलर एंड नेचर क्योर एक्सपर्ट विकास रंजन जी। सर, आपका यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। जी नमस्कार। मैं विकास रंजन, स्पिरिचुअल हीलर एंड नेचर क्योर एक्सपर्ट, आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसा कि शेफाली जी ने बताया, दूध हमारे लिए लाभदायक या हानिकारक, इस विषय पर हम चर्चा करेंगे, बातें करेंगे। सर, पुराने समय से हम सुनते आ रहे हैं कि दूध पीना हमारे लिए बहुत नेसेसरी है। दूध के बिना हमारी लाइफ अधूरी है। हमारे पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स सभी ने दूध का गुणगान किया हुआ है कि आज ऐसा क्या हो गया है कि दूध हमारे लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। बच्चों के अंदर फिजिकल और मेंटली ग्रोथ दूध को लेके ही होती है। तो क्या आप बताएंगे कि दूध इतना इम्पोर्टेंट क्यों नहीं है? राइट। तो शेफाली जी, जहाँ तक हमारे पूर्वजों की बात है, उस समय दूध एक शुद्ध सत्य के रूप में हमारे पास उपलब्ध था। लेकिन जैसे जैसे समय बदला, मिलावट बढ़ी, हमारा मानसिक स्तर गिरावट में आता गया और दूध अपने गुणों में कम होता गया। और आज स्थिति तो ये है कि दिल्ली और मुंबई जैसे महानगरों में गाय है ही नहीं। फिर दूध की बात करना बड़ा बेईमानी लगता है। आप भारत के 10 अलग अलग छोटे गांव में चले जाएं, वहाँ इतनी भी गाय भैंस नहीं है कि उन गांव वालों के लिए दूध मिल जाए। फिर ऐसा कैसे संभव है कि महानगरों के हर घर में प्रचुर मात्रा में दूध और उसके सारे प्रोडक्ट उपलब्ध हैं? हमें इस पर गौर करना होगा कि आखिर सत्य क्या है। इसके तह तक जाना होगा। हम वास्तव में दूध ही ले रहे हैं या और कुछ, ये हमें समझना होगा। इंसान ही एक ऐसा जानवर है जो दूसरे जानवर का दूध पीता है। इंसान ही एक ऐसा जानवर है जो जीवन भर दूध पीता है। कोई भी जानवर अपनी माँ के अलावा किसी जानवर का दूध नहीं पीता है। मनुष्य एक ऐसा जानवर है जो किसी का भी किसी क्वालिटी का दूध पी लेता है। माफ़ कीजिए, शब्दों पर न जाकर इसके रहस्य को समझने का प्रयास करें। कोई भी जानवर अपनी माँ का दूध छोड़ने के बाद कभी भी किसी और का दूध दोबारा नहीं पीता है। दूध अगर इतना ज़रूरी होता तो जंगल का राजा शेर गाय का शिकार करने के बाद सबसे पहले उसके दूध को पीता और फिर उसे मार कर खाता। क्या आपने कभी ऐसा सुना कि गाय को मार दिया गया और फिर शेर उसे खा रहा हो? जी नहीं। कभी नहीं सुना होगा। जी नहीं। सर, लोग कहते हैं कि गाय का दूध तो बहुत ही न्यूट्रिशन होता है। एक्चुअली लोगों का ये भी कहना है कि मिल्क इज़ अ कंप्लीट फूड, और मेरा भी मानना यही है कि मिल्क इज़ अ कंप्लीट फूड। तो तो कुछ क्या? डाउट है क्या इस पे आपको? हाँ जी, बिल्कुल डाउट है। जी। तो उसको प्लीज़ क्लियर कीजिए। वास्तव में दूध फूड है ही नहीं। और तो और दूध को जीवन भर नहीं लिया जा सकता। ऑफ कोर्स गाय का दूध बहुत न्यूट्रिशस होता है, लेकिन किसके लिए? केवल उसके बच्चों के लिए, हमारे आपके बच्चों के लिए नहीं। सभी लोग ये भी कहते हैं कि गाय के दूध से बच्चों का ग्रोथ जल्दी होता है। बिल्कुल सत्य है, क्योंकि गाय के दूध में ग्रोथ हार्मोन ज़्यादा है। गाय के दूध में मानव दूध की तुलना में 6 गुना ग्रोथ हार्मोन है। इसलिए यदि किसी इंसान के बच्चे को गाय का दूध देंगे तो वो बहुत तेजी से बढ़ेगा। लेकिन प्रश्न यह है कि क्या हम अपने बच्चे को जानवर, गाय या भैंस बनाना चाहते हैं? नहीं, हम अपने बच्चे को मनुष्य बनाना चाहते हैं। कोई भी चीज़ जो तेज़ी से बढ़ती है वो अच्छी ही हो जरूरी नहीं है। जैसे ट्यूमर, कैंसर बड़ी तेज़ी से ग्रो करता है, लेकिन ये अच्छा नहीं है। कुदरत ने हर किसी क्रेचर, हर किसी स्पीसीज को, प्राणी को अपनी एक स्पीड दी है ग्रो करने के लिए। अगर उससे कम या बहुत ज़्यादा गुना स्पीड हो तो वो हानिकारक होगा ही। यदि मैं किसी से ये सवाल पूछूं, आप दूध क्यों पीते हैं, तो पूरा समाज, पढ़े लिखे लोग एक ही कॉमन आंसर देंगे, कैल्शियम के लिए। यहाँ तक कि जो अनपढ़ हैं
उनका भी जवाब होता है हड्डियों की मजबूती के लिए और कैल्शियम के लिए। हाँ जी। अब महत्वपूर्ण प्रश्न ये है कि हमें कैल्शियम क्यों चाहिए? मजबूत बोन्स के लिए। बहुत अच्छा। आपने कभी घोड़े या हाथी की हड्डी को देखी है? क्या लगता है, वो मजबूत होता है या कमज़ोर होता है? मजबूत होता है। जरा सोचिए, हाथी की हड्डी इतनी मजबूत कैसे होती है? उसे कैल्शियम कहाँ से मिलता है? क्या वो दूध पीता है? नहीं, लेकिन उन सभी जानवरों में हड्डियां बहुत मजबूत होती हैं। वो सभी केवल घास, पेड़ पौधे, पत्तियां ही खाते हैं। पता नहीं उनके बोन्स इतने मजबूत कैसे। राइट। उसे कैल्शियम कहाँ से मिलता है ये जानना बहुत ज़रूरी है। उसे कैल्शियम मिलता है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स से। कभी आपने सोचा, गाय जो इतना दूध देती है उसे कैल्शियम कहाँ से मिलता है? केवल हरे घास और पत्तों से। तो आपको कैल्शियम कहाँ से मिलेगा? हरे घास और पत्तों से, राइट। तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर हम वेजिटेबल्स को यूज़ करें, हरे पत्तों को यूज़ करें, तो कैल्शियम की कमी पूरी हो जाएगी। क्या गाय कैल्शियम पैदा करने की फैक्ट्री है? बिल्कुल नहीं। ये डेयरी इंडस्ट्री द्वारा फैलाया हुआ एक वहम है कि दूध से कैल्शियम मिलता है, हड्डियां मजबूत होती हैं। वो हमें झूठा दिलासा दिलाते हैं कि आज बिना दूध के हमारी हड्डियां कमज़ोर हो जाएंगी और टूटने लगेंगी। क्या आप दूध उत्पादन में कुछ टॉप मोस्ट देश का नाम बता सकते हैं जो बहुत आगे हैं? हाँ जी, जितना मेरे को पता है, डेनमार्क, राइट, स्वीडन, राइट, फिनलैंड। गुड, बहुत अच्छा। वास्तव में ये डेनमार्क, फिनलैंड और स्वीडन देश ऐसे हैं जो दूध उत्पादन में अग्रणी हैं। लेकिन मेडिकल रिसर्च से पता लगा है कि बावजूद इसके ये देश दूध उत्पादन में सबसे आगे हैं, लेकिन यहाँ हड्डियों की समस्या, ऑस्टोपोरोसिस सबसे ज़्यादा है। यदि दूध पीने से हड्डियों की समस्या ठीक होती तो इन देशों में ऐसा क्यों है? क्या आप दुनिया के एक दो देशों का नाम बता सकते हैं जो दूध की खपत में, उत्पादन में बहुत पीछे हैं? थाईलैंड राइट, एंड वियतनाम। वियतनाम, राइट, बहुत ये अच्छा। मिल्क प्रोडक्शन और मिल्क कंजम्पशन में करते हैं सबसे कम है, हाँ, बहुत पीछे हैं। जहाँ तक मुझे याद है, वर्ल्ड में थाईलैंड और वियतनाम। वियतनाम ही दो ऐसे कंट्रीज़ हैं जो मिल्क कंजम्पशन में सबसे पीछे हैं। लेकिन आपको जानकर यह बहुत आश्चर्य होगा कि जिस देश में दूध की खपत सबसे कम है, वहाँ के लोगों की हड्डियाँ ज़रूर कमज़ोर होनी चाहिए। लेकिन मेडिकल रिसर्च ये कहता है कि पूरे विश्व में हड्डियों की सबसे कम बीमारी इन्हीं दो देश में है। अब आप किसे सत्य मानेंगे? दूध पीना जरूरी है या नहीं पीना जरूरी है? जो देश दूध और दूध के पदार्थों का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, वहाँ अन्य तरह के बहुत सारे रोग हैं। सर, हम ये कैसे माने? आज तक तो हमने कुछ और ही सुना है, बचपन से लेके अभी तक कि दूध इम्पोर्टेंट है। कैसे मान लेंगे? राइट। अब मानने में ये बात किया जा सकता है कि कुछ समय के लिए, केवल 15 दिनों के लिए आप दूध और दूध से बनी वस्तुओं को छोड़ दें, तो आप पाएंगे आपका एनर्जी लेवल बढ़ गया है, एक्स्ट्रा फैट कम हो गया है, कॉन्स्टिपेशन ठीक होने लगा है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल होने लगा है, ब्लड शुगर कम हो रहा है, नींद अच्छी आने लगी है, एलडीएल कोलेस्ट्रॉल जो बैड कोलेस्ट्रॉल है वो कम हो जाएगा। इसके फ़ायदे केवल 15 दिनों में ही दिखने लगेंगे। आप इसे आजमा भी सकते हैं, ट्राई करके देखें। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि साइंटिफिक एविडेंस है कि दूध पीना ही चाहिए क्योंकि दूध इज मोर इम्पोर्टेंट टू अवर बॉडी। राइट, बहुत न्यूट्रिशस एलिमेंट्स हैं इसमें, सारी दुनिया यही कहती है। लेकिन पूरे वर्ल्ड के अलग अलग रिसर्च सेंटर्स के रिसर्च हमें ये बताते हैं कि दूध हमारे लिए अच्छा नहीं है। आप कहेंगे हमारे पूर्वज ऋषि मुनि दूध का प्रयोग करते आ रहे थे, उन्हें तो कोई समस्या नहीं आई, फिर अचानक ये बातें कैसे स्वीकार कर लें? आपका कहना बिल्कुल सही है। हमारे पूर्वज दूध पीते थे और उनकी हड्डियां बहुत मजबूत थी, लेकिन आज बात कुछ बदल गई है। पिछले 40 वर्षों से हमारे समाज में रिफाइंड प्रोडक्ट आ गया है। इस रिफाइंड को बिना सोचे समझे प्रयोग करने के कारण हमारा इम्यून सिस्टम, लीवर, बॉडी के अलग अलग पार्ट्स भी रिफाइंड हो गए हैं, यानी कि बहुत कमज़ोर हो गए हैं, अपने ओरिजिनल गुण को भूल चुके हैं। इस कारण हमारा शरीर दूध डाइजेस्ट नहीं कर पाता है। दूसरी ओर दूध का नेचर एसिडिक होता है,
इस एसिड को डाइजेस्ट करने के लिए दूध हड्डियों के कैल्शियम को चुरा लेता है। इस कारण हड्डियां कमजोर होने लगती हैं। पूरी दुनिया के रिसर्च पेपर यही कहते हैं कि दूध हमारे लिए अच्छा नहीं है। सर, इस वीडियो के थ्रू आप क्या मैसेज या क्या कंक्लूजन देना चाहेंगे? राइट। अगर आप इन सभी समस्याओं में से किसी से भी पीड़ित हैं तो आपको दूध और इसके सारे उत्पाद तुरंत बंद कर देना चाहिए। डायबिटीज़, हृदय रोग, ब्लड प्रेशर, मांसपेशियों और हड्डियों की समस्या, पेट संबंधी शिकायत, दिमागी समस्या, किडनी की समस्या, त्वचा रोग, रक्त संबंधी शिकायत, यौन समस्या, लीवर की प्रॉब्लम, फेफड़ों की समस्या, मन की समस्या, नींद ना आना, इन सभी में दूध तुरंत बंद कर दें। सारे मेडिकल रिसर्च एक लाइन से यही कहते हैं, अपनी माँ के अलावा अन्य दूध मेरे लिए है ही नहीं। इसे कालांतर में दिक्कत होगी ही, अतः समय रहते इसे स्वीकार करने में ही भलाई है। हाँ, यदि आप फिर भी थोड़ा दूध लेना चाहते हैं तो अपनी वजन के अपने वेट का 0.2% ले सकते हैं। अगर आपका वेट 50 किलोग्राम है तो दिन भर में 100 मिलीलीटर दूध ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कोई शारीरिक समस्या नहीं होनी चाहिए। साथ में दिन भर में 40-50 मिनट धूप में रहना भी बहुत ज़रूरी है, जिससे कि दूध डाइजेस्ट हो सके। फ्रेंड्स, आज का एपिसोड बस इतना ही। अगले एपिसोड में मैं शिफाली गुप्ता, विकास रंजन, स्पिरिचुअल हीलर एंड नेचर क्योर एक्सपर्ट के साथ एक नई वीडियो लेकर आऊँगी। तब तक के लिए आपसे विदा चाहती हूँ। नमस्ते। आपका दिन मंगलमय हो, स्वास्थ्य बना रहे, खुश रहें, खुशियाँ बांटें। इस वीडियो से रिलेटेड किसी भी जानकारी के लिए आप नीचे दिए गए एड्रेस पर ईमेल कर सकते हैं या फेसबुक अकाउंट के थ्रू चैट कर सकते हैं। धन्यवाद। नमस्ते।